अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है आपका हुक्मा के आसान नुस्खे यूट्यूब चैनल में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद शुएब सूफ़ी अशरफी रसूलपुरी। दोस्तों, सर्दी में खांसी, फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम को जड़ से ख़त्म करने के चंद आज़मूदा और आसान नुस्खे आपकी खिदमत में पेश किए जा रहे हैं, इसलिए पूरे वीडियो लास्ट तक देखें, बीच में स्किप न करें। और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, वीडियो को चलते चलते लाइक कर दीजिए। दोस्तों, सांस की तकलीफ या दायमी खांसी में मुब्तला मरीजों को सर्दी और बाहर के मौसम के आगाज से पहले ही बहुत मुहतात हो जाना चाहिए, क्योंकि फेफड़ों की नालियों में जमा होने वाली बलगम नज़ले ज़ुकाम के जरासीमों की आमाजगाह बन जाती है, जहां वो तेजी से नशोनुमा पाते हैं। ये बलगम कभी कभी शदीद खांसी की सूरत में भी बाहर नहीं निकलती, नालियों को जकड़े रखती हैं और अक्सर फेफड़ों के मुहलिक इन्फेक्शन का सबब बनती है। शदीद खांसी उमूमन लगभग 3 हफ्ते रहती है। खांसी की चंद दिगर अक़साम ठीक होने में कभी कभी काफ़ी वक्त ले लेती है। ताहम खांसी किसी भी नौइयत की हो, उसका ताल्लुक निज़ाम तनफ़्फ़ुस में पैदा होने वाले किसी नुक्स से ज़रूर होता है। गले की खराबी, हलक की सोजिश, सांस की नाली में किसी किस्म के इन्फेक्शन का जन्म लेना या फेफड़ों की खराबी खांसी का सबब बनती है। खांसी का मुअस्सर इलाज न होने की सूरत में खतरनाक शक्ल इख्तियार कर सकती हैं। आसान और मुतबादिल इलाज खांसी कम करने या रोकने वाले मुख्तलिफ शरबत देखने में बहुत भले लगते हैं, जेब पे भी खासा बोझ डालते हैं, लेकिन हकीकत में उनका कोई असर नहीं होता, इसलिए बचना बेहतर है। थोड़ी बहुत खांसी होना फ़ायदेमंद है, इससे सांस की नाली साफ होती रहती है। ज़्यादा खांसी की सूरत में ये चंद घरेलू इलाज आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं। नंबर 1, लीमू के अर्क से तौलियों को तर करके सीने को लपेटने से भी खांसी में आराम आता है। गर्म दूध में शहद मिलाकर पीने से फेफड़ों से बलगम साफ हो जाता है। नमक के पानी से गरारे करने और नमक के गर्म पानी का भाप लेने से नाक और गले की सोजिश में कमी आती है और सांस की नाली पर हमला करने वाले जरासीम भी मर जाते हैं। इस तरह खांसी पर भी काबू पाया जा सकता है। शदीद खांसी में सांस लेने का अमल गैर मामूली अहमियत का हामिल होता है। तेज तेज सांस लेना खांसी और फेफड़े में जमा बलगम को साफ करने में मदद नहीं देता। आहिस्ता आहिस्ता और गहरी सांस लेने से फेफड़े की बंद नालियों को खोलने और खून तक ऑक्सीजन की मतलूबा मिकदार की फराहमी में मदद मिलती है। नीम गर्म पानी में नमक या डिस्परीन डालकर गरारे करें। सुबह, दोपहर, शाम 2 चम्मच शहद में 4 दाने पिसी हुई सियाह काली मिर्च मिलाकर इस्तेमाल करें। 1 प्याली अंगूर का रस में 1 चम्मच मिला शहद खांसी का मुअस्सर तरीन इलाज है। मीठे बादाम की 6-7 गिरियां पानी में भिगोएं। सुबह छिलका उतारकर चीनी और मक्खन के साथ मिलाकर आमेज़ा बनाएं और खा लीजिए। खुश्क खांसी के लिए मुजर्रब नुस्खा है। जरा सी मुलट्ठी खाने से खांसी काफी हद तक कम हो जाती है। सीने पर हंस की चर्बी मलने से खांसी में बहुत आराम आता है और उसकी गर्मी फेफड़ों की नालियों में जमा बलगम को साफ करने में बहुत मदद देती है। कच्चा अमरूद, जिसे गदरा भी कहते हैं, चूल्हे पर भूनकर नमक में मिलाकर खाने से भी खांसी में आराम आता है। 2 प्याज लेकर आग पर भून ले। जब उसका बैरूनी छिलका जलकर काला हो जाए तो छिलका उतार कर अंदरूनी हिस्सा रगड़ कर खूब बारीक कर ले और छान कर उसका पानी अलग निकाले। फिर इसमें हम वजन शहद मिला ले। यह आमेज़ा 1 चम्मच सुबह शाम मरीज को दे। हैरत अंगेज तौर पर खांसी में इफाका होगा। ये चंद आसान नुस्ख़ात थे, आपकी खिदमत में पेश कर दिए गए। उम्मीद है आप इससे फ़ायदा उठाएंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और दूसरों में शेयर करें। अब तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो कर लीजिए। चलिए, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।